हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों को सर्दी, खांसी और ज़ुकाम से बचने के घरेलू उपाय बताने वाली हूँ। और आजकल मौसम ही ऐसा है, हर कोई इससे परेशान है। तो चलिए आज मैं आप लोगों को एक ऐसा उपाय बताऊंगी जिससे कि आप बस एक दिन में सर्दी, खांसी और ज़ुकाम से छुटकारा पा सकते हैं। और ये देखिए, जो उपाय मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ उसको मैंने खुद के लिए भी तैयार करके रख लिया है। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको बनाना कैसे है, इसको बनाने के लिए क्या क्या चाहिए और इसको खाना कैसे है। लेकिन गाइज, आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर एक प्रोडक्ट है जिसके बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ। सो गाइज, मेरे पास बहुत सारे ऐसे कमेंट आते हैं कि आप अनचाहे बालों को हटाने के लिए कोई ऐसा प्रोडक्ट बताइए जिससे कि दर्द ना हो, स्मेल अच्छी हो, नेचुरल हो, सेफ़ हो। तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये है एवरटीन का बिकनी लाइन हेयर रिमूवल क्रीम, जो कि पूरी तरह से नेचुरल है, सेफ़ है। तो चलिए अब बात करते हैं कि सर्दी, खांसी और ज़ुकाम से छुटकारा पाने के लिए हमें क्या करना है। तो ये जो पाउडर आप लोग देख रहे हैं, इसको मैंने दालचीनी, काली मिर्च, लौंग, जायफल को पीस के बनाया है। और आप इसको बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं 1 चम्मच के करीब में ये पाउडर ले रही हूँ। और पिछले कुछ दिनों से मैं खुद इसको खा रही हूँ और काफ़ी फ़ायदा हो रहा है। और इस बार मुझे अलग से कोई भी मेडिसिन नहीं लेना पड़ा है। तो यहाँ पर मैं ऐड करूँगी शहद, यानी कि हनी। और हनी की कोई क्वांटिटी नहीं है, आप चाहे तो 1 चम्मच 2 चम्मच हनी इसमें ऐड कर सकते हैं। जैसे आपने 1 चम्मच पाउडर लिया है तो आप यहाँ पर 2 चम्मच हनी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको थोड़ा मीठा करने के लिए ज़्यादा हनी ऐड करूँगी। और यहाँ पर शहद ऐड करने के बाद आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि दोनों चीज़ें आपस में अच्छी तरह से मिल जाए। और मैं आपको बता दूँ कि मैं इसको दिन में 2 बार ले रही हूँ, एक बार सुबह में और एक बार शाम में। और मैं अपने 4 साल की बेटी को भी इसको दे रही हूँ। वैसे भी ये नेचुरल है, सेफ़ है, घर की चीज़ों से बना है, तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा। तो बस आपको इसको इस तरीके से बनाना है और दिन में 2 बार खाना है। आप इससे सर्दी, खांसी और ज़ुकाम से छुटकारा पा सकते हैं। सो गाइज, ये था मेरा आज का रेमेडी। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे साथ बने रहिए, मुझे अपना सपोर्ट दीजिए। थैंक यू, बाय बाय, फिर मिलेंगे।